वेलकम दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एम्ब्रोक्सोल सिरप के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा कफ में प्रयोग किए जाने वाली मेडिसिन है। तो आज हम बात करने वाले हैं एम्ब्रोक्सोल के कंपोजिशन, पॉपुलर ब्रांड नेम क्या क्या है, इसके यूजेस क्या हैं, इसके प्राइस कितना है, डोज इसका क्या है, साइड इफ़ेक्ट इसके क्या होते हैं और इसके सावधानियाँ क्या क्या होता है। तो आप वीडियो में बने रहें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अतुल। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अतुल फार्मा ऑफिशियल। दोस्तों हम जान लेते हैं कि एम्ब्रोक्सोल सिरप आखिर में होता क्या है। एम्ब्रोक्सोल सिरप एक म्यूकोलाइटिक दवा है जिसका उपयोग अधिक बलगम बनने से जुड़े विभिन्न श्वसन तंत्र विकारों के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक और श्वसन नली तथा फेफड़ों में म्यूकस बलगम को पतला और ढीला कर देता है, जिससे खांसी के माध्यम से आसानी से यह बाहर निकल जाता है। अब दोस्तों हम बात करेंगे कि एम्ब्रोक्सोल सिरप के कंपोजिशन क्या क्या होता है। तो इसका कंपोजिशन, इसमें ईच 5 ml एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड सिरप में 30 mg एम्ब्रोक्सोल होता है और यह 100 ml का सिरप होता है। अब हम बात करेंगे कि एम्ब्रोक्सोल सिरप के जो मार्केट में पॉपुलर ब्रांड है वह कौन कौन नाम से विख्यात है। तो पहला ब्रांड है एम्ब्रोडिल सिरप, यह 100 ml में आता है। दूसरा है म्यूकोलाइट सिरप, ये बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है, इसको अधिक यूज किया जाता है। तीसरा सिरप है एम्ब्रियोलाइट, जो सिरप ऑफ एम्ब्रोक्सोल है, ये भी 100 ml के पैकेज में आता है। अब इसके हम प्राइस के बारे में देखते हैं, इसका प्राइस कितने रुपए है इन तीनों सिरप का। पहला है एम्ब्रोडिल सिरप, जो अरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है, जिसका प्राइस है 76 रुपीज़। और दूसरा है म्यूकोलाइट सिरप, जिसका प्राइस है 124 रुपये, वो डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज लिमिटेड बनाती है। तीसरा है एम्ब्रियोलाइट सिरप, जो टैबलेट्स इंडिया लिमिटेड बनाती है, जिसका प्राइस है 89 रुपये। दोस्तों अब हम जानेंगे कि एम्ब्रोक्सोल सिरप का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, यानी यह सिरप आपके शरीर में लेने के बाद कैसे कार्य करता है। एम्ब्रोक्सोल सिरप एक म्यूकोलाइटिक मेडिसिन है। यह नाक, श्वसन नली और फेफड़ों में म्यूकस को पतला और ढीला कर देता है, जिससे यह खांसी के माध्यम से आसानी से बाहर निकल जाता है, जो आपका बलगम बना हुआ होता है। तो यह इसी तरह वर्क करता है। दोस्तों अब जानेंगे कि इसका जो मेन यूज है वह कहाँ कहाँ है। पहला यूज है कफ यानी खांसी में, जो दूसरा यूज है म्यूकस यानी बलगम को पतला करने और ढीला करने के लिए एम्ब्रोक्सोल का यूज किया जाता है। दोस्तों अब हम जानेंगे कि एम्ब्रोक्सोल का डोज कितना होता है। एम्ब्रोक्सोल का डोज नॉर्मल जो होता है 2 ml से लेकर 10 ml तक इसका होता है, लेकिन यह निर्धारित किया जाता है कि व्यक्ति का कितना एज है और कितना वेट है। अगर आप प्रिस्क्रिप्शन पे दवा ले रहे हैं तो डॉक्टर द्वारा डिसाइडेड डोज का ही आप सेवन करें, और आप अगर सेल्फ मेडिकेशन ले रहे हैं तो पहले डॉक्टर की एडवाइस से ही सेल्फ मेडिकेशन लेने की प्रयास करें। अब हम देखते हैं इसका कि साइड इफ़ेक्ट क्या होता है। दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत ही रेयर होता है, लेकिन जब इसका साइड इफ़ेक्ट आता है तो वह उल्टी, दस्त और नौजिया जैसे समस्याओं को लेकर आता है, और स्किन रैशेस और ईचिंग जैसे प्रॉब्लम होती है। अब दोस्तों हम इसके जानेंगे कि एम्ब्रोक्सोल का सावधानियाँ क्या क्या होती हैं। अगर आप एम्ब्रोक्सोल का उपयोग कर रहे हैं तो आपको सावधानियाँ किन किन बातों को रखना होगा। तो अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो उसके लिए यह दवा रिकमेंडेड नहीं है। अगर वह यूज करना चाह रही है किसी कंडीशन में, तो आप पहले डॉक्टर की सलाह से ही उसको उपयोग करें। तो आज हमने समझा कि एम्ब्रोक्सोल का उपयोग और कैसे उसको डोज लेना है, कितना प्राइस होता है, पॉपुलर ब्रांड क्या है, कंटेंट्स क्या है, कंपोजिशन क्या है और कैसे काम करता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हमारे चैनल अतुल फार्मा ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।